तो दोस्तों आज हमारे पास है डेल का लैपटॉप। जैसे इसको ऑन करते पावर तो आ रहा है, डिस्प्ले में कुछ बता ही नहीं रहा है। चलो इसको चेक करते हैं इसमें क्या समस्या है। तो उसमें इसके कीबोर्ड को निकाल लेते हैं और उसके फ्लैप को खोल लेते हैं फटाफट से, और फिर चेक करते हैं इसमें क्या समस्या है। इसमें लगी थी 2 रैम, 4 GB की 2 रैम लगी हुई थी। दोनों को अच्छी तरह से साफ करने के बाद वापस लगा देते हैं और चेक करते हैं इसके जो चालू होता है या फिर नहीं होता है। दोनों को रैम को लगाने के बाद जैसे ऑन किया तो भी इसमें डिस्प्ले नहीं आ रहा है। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। इसकी एडिटर रैम को निकाल लेते हैं बाहर। अब करते हैं चेक। जैसे ऑन किया फाइनल डिस्प्ले आ चुका है, मतलब सिंगल रैम से डिस्प्ले आ रहा है। इसमें लगा रहा है 8 GB की नई रैम और एक नया कीबोर्ड। फटाफट से 8 GB की रैम लगा दी है। इसमें टोटल 12 GB रैम हो चुकी है। अब कर देते हैं इसके जो कीबोर्ड इसको चेंज कर देते हैं फटाफट से। इसके कीबोर्ड की जो की है टूट गई है, तो फटाफट से की को निकाल देते हैं बाहर। कीबोर्ड को बाहर निकालने के बाद करते हैं न्यू कीबोर्ड को इंस्टॉल। देख सकते हो तो एकदम न्यू कीबोर्ड है और उसको इंस्टॉल करते हैं फटाफट से। इंस्टॉल करने के बाद अपना लैपटॉप एकदम रेडी हो चुका है। करते इसको ऑन फटाफट से। फाइनली सारा काम होने के बाद ऑन किया और डिस्प्ले फाइनली आ चुका है। इसमें 12 GB रैम हो चुकी है और नया कीबोर्ड लग चुका है। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब।